दोस्तों नया फ़ोन सॉरी नया डिस्प्ले जब भी अपन डालते हैं किसी भी फ़ोन में या और बहुत बार क्या मिडल टूट जाता है अपना, तो अपन साथ में से मिडल भी चेंज करते हैं। तो कुछ कुछ मॉडल ऐसे हैं जिनमें मैं आपको बताऊंगा कि उसमें क्या है कि कस्टमर का जो ईयर स्पीकर है उसमें आवाज़ है गूंज के आती है, मतलब प्रॉपर नहीं आती है या तो कम आती है, फिर यहाँ से बराबर से आवाज़ नहीं आ पाती है। तो ये क्या प्रॉब्लम है वही इस वीडियो में बताने वाला हूँ। पहला तो देखो, ध्यान रखना आप कि बहुत बार मिडल, ये देखिए पूरी यहाँ पे कट नहीं लगा हुआ है। पहले तो इसको अपन कट कर देते हैं, देखिए ठीक है, ये कट हो गया। कट होने के बाद में भी एक और प्रॉब्लम है, देखिए ऊपर से आपको ये होल दिख रहा है, स्पीकर के जस्ट बगल में होल। ये होल हमेशा खाली नहीं रहना चाहिए, यहाँ पे आपको कुछ ना कुछ लगाना ही पड़ेगा। अगर आप नहीं लगाओगे तो 100% ये आपके प्रॉब्लम आएगी ही आएगी। तो यहाँ पे क्या लगाना है, पुराना मिडल देखिए आप, इसमें ये पैक है। इससे क्या आवाज़ गूंजती नहीं है, इससे आवाज़ है जो प्रॉपर काम करती है आपके और प्रॉपर आगे चली जाती है। इसको आपको ऐसे हल्के हाथ से इसको पहले गर्म करना है, हल्का सा यहाँ से गर्म करेंगे ताकि वो वहाँ से गर्म हो जाएगा। उसके बाद अपन इसको निकाल लेंगे। ठीक है, ऐसे हल्के हाथ से इससे निकाल लेंगे और वैसे इस पे अपन लगा देंगे। ये क्या, इन चीज़ों पे कोई भी ध्यान नहीं देता है। इससे क्या है कि आवाज़ है जो कस्टमर के फिर से आने लग जाएगी और इसी वजह से आवाज़ है जो आ नहीं पाती है और प्रॉपर आवाज़ नहीं निकलती है इसकी। तो इस बात का ध्यान रखें मिडल चेंज करते वक्त, खास करके ओप्पो और वीवो में ज़्यादा होता है ये। दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक ले जाएंगे। जय भारत।